आपको डायमंड बनाए ये दुआ करते हैं आप बहुत बड़े लीडर हो ये दुआ करते हैं आप बांग्लादेश में आएंगे तो हम लोग आपके साथ ट्रेनिंग करेंगे आपको ट्रेनर ट्रेनर करके हमारा स्टेज में आपको ले जाएंगे इंशाल्लाह और हमारा जो बहन है भाई लोग हैं आपके साथ अगर वो भी कम्युनिकेशन करेंगे तो मे भी मुझे लगता है कि वो भी मोटिवेट होंगे वो भी डायमंड होने का सपना देखेंगे इंशाल्लाह तो लीडर आप अगर एक मिनट में हम हमको कुछ क्लोजिंग बोले तो ए, बहुत अच्छा लगेगा क्लोजिंग में मैं आपको यही कहूंगी कि आप धैर्य रखिए अपने आप को शांत रखिए और एकदम ही अपने आप को चुस्त रखिए एक्टिव फुर्ती रखिए और अच्छे से अच्छे लीडर के साथ कम्युनिकेटिव बनाइए डीमोटिव कभी भी महत्व है क्योंकि एक लाइफ है यहाँ पे पहले गिरते हैं फिर उठते हैं फिर चलते हैं फिर गिरते हैं जब जितना हम गिरेंगे उतने हम परिपक्व तरीके से एक अच्छा बनेंगे क्योंकि जो बच्चा गिरता नहीं है ना उसके पैर के मजबूत नहीं होते आपने देखा जिस बच्चे को हम ज्यादा गोद में रख के बड़ा करते हैं ना वो बच्चा अपने आप से खा भी नहीं सकता अगर जो बच्चा गिरता है उठता है उठता है फिर चलता है वो बच्चा बहुत स्ट्रांग होता है हम यहाँ पे बच्चे हैं अभी लिप को अभी हम सीख रहे हैं तो आप इसमें धैर्य रखिए निरंतर रखिए कंटिन्यू रखिए एक दिन काम करके चार दिन मत सोइएगा क्योंकि मैंने आईडी बना के तीन महीने तक मैंने प्रमोट नहीं किया अगर मैं तीन महीने उसी दिन से ही अपने लीडर की बात सुनिए अगर मैं करती तो नेपाल की फर्स्ट प्लेटनियम और फर्स्ट डायमंड मैं ही होती हंड्रेड परसेंट नेपाल का फर्स्ट डायमंड तो मैं हुई वो मुझे मेरे अंदर का कॉन्फिडेंट है चाहे मैं आज डायमंड नहीं हूँ मेरा feeling, मेरा डायमंड हूँ नेपाल की पहली प्लेटनियम में होती और वो इनकम लेती जो मेरे हसबैंड से ले रहे हैं और फैमिली का सपोर्ट बहुत अच्छा है आप सभी लोगों को मैं यही कहूंगी यहाँ पे जितने हम आठ दस लोग हैं आप अपने साथ अपनी फैमिली को भी इस बिजनेस में आबद्ध कीजिए सोशल कीजिए क्योंकि क्या होता है कि बहुत से लोगों की हस्बैंड करते वाइफ सपोर्ट नहीं करती वाइफ करती है तो हस्बैंड सपोर्ट नहीं करते आपकी सिस्टर करना चाहती है ब्रदर करना चाहते तो ये बिजनेस ऐसा है कि हम पूरे फैमिली मिलके कर सकते हैं जैसे सर बोले कि उन वहां की एक मोबाइल की शॉप है हार्डवेयर इंजीनियर सर ही इंजीनियर है मैडम इंजीनियर नहीं है राइट right, सर सर ही इंजीनियर है मैडम इंजीनियर नहीं है अगर यहाँ पे अगर सर अगर डायमंड है तो मैडम भी डायमंड है यहाँ पे क्या है आपने सीखना है और करना है ना आपको पढ़ना है ना आपको सर्टिफिकेट चाहिए ना आपको कोई डिग्री चाहिए ऐसा बिजनेस है फैमिली को साथ में लेके चलिए और अच्छी कम्युनिटी बनाइए और हमेशा पॉजिटिव रहिए हमेशा एक्टिव रहिए एक बार में लोग नहीं सुनता तो ये सोचिए मेरे अंदर कमी है पहले मैं ये सोचती थी राहुल शर्मा सर मोहित त्यागी सर झूठ बोलते हैं कि भाई हम तो सोशल मीडिया से लीड लेते हैं सोशल मीडिया से ज्वाइनिंग आती है पिछले में तीन चार महीने से सोचती थी ये लोग बड़े लोग हैं अच्छे घर के हैं पढ़े लिखे हैं ये लोग शहर में रहते हैं इनके पास आते हैं हम लोग तो गांव में रहते हैं मैं नेपाल की गांव की लड़की हूँ मैं छोटे से शहर में रहती हूँ नेपाल बहुत छोटी कंट्री है बहुत गरीब कंट्री भी है तो मुझे लगता था ये बकवास है मगर जैसे जैसे उन लोगों के बातों को मैंने फॉलो किया ना अभी मैं आपके सर को मैं अभी भेज दूंगी एक इतना बड़ा लीडर है बेस्टिस का जो कर करोड़ों की गाड़ी में घूमता है इंडिया और नेपाल में रह रहा है वो मेरे साथ पर्सनली मिलना चाहता है आखिर क्यों क्योंकि लिप ने वो क्वालिटी हमको बनाई है अभी बड़े बड़े लीडर लोग हमसे पर्सनली में मिलना चाहते हैं पर्सनली में हमसे नंबर चाहते हैं आपसे बात करना चाहते हैं बोलते हैं क्योंकि वहाँ पे वो एजुकेशन मिलती है और हम भी इतने पढ़े लिखे नहीं है हम भी नौवीं दसवीं ग्यारहवीं तक ही पढ़े हैं, बहुत से लोग है अंगूठा है मगर एक एम बिजनेस ऐसा बिजनेस है जहाँ पे आपको तो पूरा डिग्री तक की एजुकेशन आपको एक हाई क्वालिटी का एजुकेशन हाँ पे मिलता है तो मैं यही कहते अपने शब्द को यहीं पे एंडिंग करना चाहूंगी मेरे शब्द जितना भी मैंने आज, आज आपके सामने बोला ये सब मेरी रियली जर्न बात है मैं अपने आने वाले लोगों को कोई मेरे को अगर नेगेटिव करता है मैं उन लोगों को सीधा पॉजिटिव कर देती हूँ क्योंकि फैमिली मेरी है ना मुझे पता है ना मेरा घर कैसे चलता है मेरे घर के सपने क्या है बाहर वाले के तो सिर्फ पैर खींचना आता है बातें बनाना आता है मगर आप लोग तभी बोल पाएंगे जब भी आप लोग सीखेंगे सीखने के लिए जब तक आप जूम में नहीं जुड़ेंगे लीडर के साथ कम्युनिकेट नहीं बनाएंगे ना तब तक चाहे दस साल ही नेटवर्क कर लीजिए आपके अंदर वो क्वालिटी नहीं आएगी क्योंकि मैं पिछले आठ साल से नेटवर्क हो रू मगर मैं आज के दिन पे कहती हूँ मैं उस टाइम पे नेटवर्क नहीं मेरे सेल्समैन थी पोड़क को सामान को घर झोले में डाला और एक गधा होता है ना डमी की तरह जा जाके प्रोडक्ट को प्रमोट करना वो थे हम सेल्समैन थे एक अच्छी जनरी मिली हमको लिपुड के माध्यम से आप एक अच्छा इनकम ले सकते हैं अपना अपनी लाइफ को अच्छा बना सकते हैं यहाँ पे हमें बिजनेस करना है तो बिजनेस मैन की तरह बोलना पड़ेगा बिजनेस मैन वाली क्वालिटी होनी चाहिए और उस क्वालिटी को डेवलप करने के लिए लीडर के साथ कम्युनिकेशन जूम मीटिंग का बहुत ही जरूरी है और फिजिकली में मिलना भी बहुत जरूरी है क्योंकि अभी कंट्री छोटी है लोगों को समझ नहीं है नेपाल के लोग इतने एजुकेट नहीं है बहुत कम लोग हैं जो हम लोग अभी इंडिया और नेपाल के बॉर्डर में रहते हैं यहाँ के लोगों को समझाना उनके अंदर भी तो इच्छा है ना अच्छा पैसा कमाने का अच्छा लाइफ जीने का मगर उन लोगों को पैसा कमाने का, का माध्यम नहीं मालूम तो हम लोगों को मालूम है ना हम उसको शेयर करेंगे दस लोगों को बोलेंगे एक लोग आएगा ना तो भी समझ लीजिएगा हमने बहुत बड़ा पुण्य का काम कर लिया क्योंकि लिपगुट ऐसी कंपनी है ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां से हर घर के अंदर दाल रोटी चलने का अवसर हर लोगों को मिल रहा है अगर आप इसमें श्रद्धा से काम करते हैं तो থ্যাংক ইউ ধন্যবাদ আপনারা সবাই আজকের কাছ থেকে শোনার পরে আপনারা মোটিভেট হয়ে গেছেন আমিও হয়ে গেছি মার্শাল আলহামদুলিল্লাহ অনেক সুন্দর কথা বলছে আপু এবং উনি যে বিজনেস করতেছে বাইরের দেশ থেকে একজন মহিলা পরিমাণ কষ্ট করতেছে মেহনত টিম বিশাল হয়ে গেছে এবং আমরা জাস্ট যদি একটু ফলো করে আমি আইডিটা আপনাদেরকে দিয়ে দিব আপনারা দেখবেন উনি রেগুলারলি অনলাইনে থাকে রেগুলারলি মেহনত করতেছে এবং কন্টিনিউসলি উনি কিন্তু কাজ করে যাচ্ছে এবং যারা কিনা রেগুলার মেহনত করে এরা এদের জন্য আল্লাহ তালার ওয়াদা আছে সে যে কোনো প্রতিষ্ঠন থেকে করুক যে কোনো দেশ থেকে করুক যে কোনো ব্যক্তি করুক সে সফলতা পাবেই এবং এটা রেগুলারলি রেগুলারলি করতে হবে যারা করবে তারাই কিন্তু সফল হবে এবং আপুর কাছ থেকে কিন্তু আমরা মোটিভেশন পাওয়ার বিষয় কারণ একজন মেয়ে হয়ে উনি কিন্তু ছেলের থেকে একশো গুণ বেশি কাজ করতেছে হয়তো আপনি আমি এভাবে কাজ করতেছি না আপু যেভাবে কাজ করতেছে তো উনি যদি ইনকাম না করে তাহলে কি আমি ইনকাম করবো আপনি ইনকাম করবেন অবশ্যই না যে মেহনত করবে তার সাথেই আল্লাহ তালার ওয়াদা আছে সুতরাং আপনারা মেহনত করেন এবং উনি কয়েকটা বিষয় আমাদেরকে বলছে যে কিনা উনি বলছে যে অনেক বড় বড় লিডার যেমন আমাদের রাহুল শর্মা আমাদের মুহিত ত্যাগী ওনারা অন্য প্ল্যাটফর্মে অনেক সময় দিছে এবং ওইখানে সফল হয় নাই বাট লিপগুডে এসে ওই মেহনতের ফলটা লিপগুডে পাইতেছে তার মানে আপনি হয়তো লিপগুডে বা নেটওয়ার্ক মার্কেটিং সময় দেন নাই যার কারণে আপনার লিপগুড থেকে প্রথম অবস্থাতেই আপনার ইনকাম হচ্ছে না বা আপনি তেইশ দিনে ডায়মন্ড হইতে পারতেছেন না পাঁচ মাসে ডায়মন্ড হইতে পারতেছেন না বাট আপনি এখানে যে সময়টা স্পেন্ড করবেন আজ থেকে ছয় মাস এক বছর পরে দেখবেন আপনি এখানে ডায়মন্ড হওয়ার সুযোগ আছে এই জন্য আমরা বড়ো বড়ো লিডারদের সাথে কমিউনিকেশন রাখবো বড় বড় লিডারদের সাথে আমরা কথা বলবো রাহুল শর্মা মুহিত্র স্যারকে বললেই কিন্তু ওনারা এইসব এ আসবে ওনারা খুবই ফ্রেন্ডলি বাট আপনারা যদি আপনাদের টিম বড় না করেন তাহলে ওইরকম ব্যক্তিদের ভ্যালু বুঝবে না ওনারা হ্যাঁ ওনাদেরকে ভ্যালু বোঝানোর জন্য আগে রেগুলার করতে হবে মিটিং মিটিংয়ে নিয়ে আসতে হবে তো ইনশাল্লাহ আমরা আজকে মিটিং শেষ করে দিব আমি জানি না আয়েশা উনার নাম লেখা উনি কে যদি আপু আপনি বলতেন যে আপনি কোন টিম থেকে আসেন বা কার টিমে আসেন যদি একটু শেয়ার করতেন তাহলে ভালো এখানে আয়সা নাম লিখা আপনি যদি একটু শুনে থাকেন আমাদেরকে বলেন কারণ আমরা এখানে যারা আছি সবাই আমরা লিডার আমরা রেহেম টিম থেকে আসি তো আমি আপনাকে চিনি নাই আপনি আমার আপনার পরিচয়টা দিলে আমরা এই মুহূর্তে আমরা আমাদের মিটিং শেষ করবো এক মিনিটের ভিতরে জাস্ট আপু আপনি যদি বলতেন এখানে আপনার পরিচয়টা দিতেন আপনি কোন টিম থেকে আছেন কার টিমে আসেন কার সাথে জয়েন করছেন কারণ আমরা এখানে লিপগুডের সদস্য ছাড়া অন্য কাউকে রাখি না এবং রেহেম টিমের সদস্য ছাড়া এই মিটিং আসার কোনো সুযোগ নাই তো আপনি যদি আপনার পরিচয় না দেন তাহলে নেক্সট মিটিং আপনাকে আমরা রাখবো না ইনশাল্লাহ কারণ আপনার পরিচয় না পাইলে আমরা কিন্তু আপনার এই আইডিটা আমরা ব্যান করে দিব সুতরাং আপনি আপনার পরিচয়টা যদি দিতে পারেন তাহলে বেটার হয় নতুবা আমরা এক মিনিটের ভিতর মিটিং শেষ করবো ইনশাল্লাহ আমরা পরবর্তী মিটিং আপনাকে আর রাখতে পারবো না তো আয়সা আপনি কি শুনতে পারতেছেন আপনি আপনার নামটা বলেন আপনি কোন টিমে আছেন এটা একটু বলেন আহ যদি আপনি না শুনে থাকেন তাহলে আহ নেক্সট মিটিং এ কিন্তু আপনাকে আর রাখবো না ইনশাআল্লাহ আমরা তো আপনি জাস্ট এক মিনিট সময় পাচ্ছেন আপনি আপনার পরিচয়টা দেন আপনাকে আমি মাইক্রোফোন অন করার সুযোগ দিলাম আর আমরা এই মুহূর্তে আমরা আমাদের মিটিং এ শেষ পর্যায়ে আমরা এই মুহূর্তে আমাদের মিটিং ক্লোজ করে দিব আগামীকালকে আবার দশটায় আমাদের আছে গেস্ট মিটিং আছে মিটিং তো আমরা সর্বোচ্চ চেষ্টা করব আমরা আমাদের উপস্থিতি বাড়াবো এবং আমাদের গেস্ট রাখার চেষ্টা করব এবং ইনশাল্লাহ এই সকল মিটিং থেকে আমরা নিজেকে অ্যাক্টিভ করব নিজেকে ডায়মন্ড বানানোর জন্য কাজ করবো ইনশাল্লাহ তো ধন্যবাদ সবাইকে সবাই সুস্থ থাকবেন ভালো থাকবেন থ্যাংক ইউ ম্যাডাম ইনশাল্লাহ নেক্সট টাইম আপনাকে আবার নক দিব আমরা ইনশাল্লাহ আগে আপ আমার সাথে মিটিং আয়েগে তো আমি জাদা খুশ হোঁগে আপকে লিয়ে দোয়া হ্যাঁ আপকেল বহাদা প্যার হ্যাঁ আগে আপ ডায়মন্ড হোগে তো আমি জাদা খুশ হোগে আর বাংলাদেশে আমশ্যই আমরা আপনাকে এখানে অচিভমেন্টের জন্য আপনার যে ডায়মন্ডশিপ আপনি কনফার্ম করবেন সেটার জন্য আপনাকে আমরা পুরস্কৃত করবো আমরা এখানে এসে আপনাকে অ্যাওয়ার্ড দেবো আপকো বাংলা দেশ মেয়ে ইনভাইট করেন বাংলা দেশ মেয়ে ক্র্যাশ দেন লেডিস হোক আমা जो हम लोग बहुत बड़े बड़े लीडर से भी ये मोटिवेशन नहीं पाते हैं आपके साथ कन्वर्सेशन के बारे कन्वर्सेशन के लिए हम बहुत ज्यादा आपके रही है और आ, आपके आ, मंगल चाहते हैं हम लोग सभी लोग हम डायमंड हो ये आप भी दुआ करना और हम लोग सब लोग यह हंड्रेड परसेंट इनशाला अगर हम लोग मेहनत करेंगे तो हम लोग डायमंड होंगे তো সবকেও ধন্যবাদ সবাইকে ধন্যবাদ সবাই ভালো থাকবেন সুস্থ থাকবেন আগামীকালকে আবার কথা হবে আসসালাম আলাইকুম রহমতুল্লাহ